नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रेप एग्ज़ाम में एक बार फिर से। देखिए, आपकी तैयारी मुझे पता है बहुत अच्छे से चल रही होगी और आप लोग टाइपिंग टेस्ट के लिए बिल्कुल तैयार होंगे। देखिए, ये वीडियो बनाने का उद्देश्य आपके सामने है। रिजल्ट के साथ साथ टाइपिंग टेस्ट में आपको क्या क्या सावधानी रखनी होगी इस विषय को लेके है। तो आप सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके सामने ऐसे और भी अपडेट आते रहे। हम टाइपिंग टेस्ट के लिए जो डिक्टेशन है वो इस चैनल पे 2-3 दिनों में हम प्रोवाइड करवा देंगे, क्योंकि इसके अभी थोड़ा काम चल रहा है। जो जैसे ही आपकी तैयार हो जाती है आपके सामने अपलोड कर देंगे, जिससे कि आपको जो टाइपिंग टेस्ट है उसमें आसानी होगी। देखिए, रिजल्ट जो है आपका हाई कोर्ट का आप कभी भी आ सकता है, आप कभी भी आ सकता है। तो आप सब तैयार रहे। जो भी भगवान को मानता है भगवान की पूजा करे, जो नहीं मानता है वो अपने इंतज़ार करे। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी जो वीडियो देख रहे हैं उनका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा। मुझे पता है कमेंट्स में मैंने देखे कि आप सभी के नंबर अच्छे आए हैं, किसी के 80 आया है तो किसी का 70, किसी का 65। तो देखिए, बहुत अच्छे स्कोर है ये। किसी भी एग्ज़ाम में इतना स्कोर 65% स्कोर करना बहुत अच्छा होता है। तो इस वीडियो में मैं आपके सामने कुछ टाइपिंग टेस्ट के लिए कुछ आपके स्किल्स लेके आया हूँ जो आपके बहुत काम आएगी। देखिए, ये वीडियो स्पेशली टाइपिंग टेस्ट के लिए था कि आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए कैसे तैयारी करनी है। देखिए, अब उससे पहले आपको मैं बताऊँ, उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके सामने डेली आपको जो टाइपिंग टेस्ट के लिए डिक्टेशन है यूट्यूब के थ्रू हम आपके सामने लेके आएंगे। 10 मिनट 20 मिनट जो 40 वर्ड प्रति मिनट की स्पीड से जो आपको टाइप करना है वो हम सब लेके आएंगे। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और इसे ये एक डेडिकेटेड एमपी हाई कोर्ट के एग्ज़ाम के लिए एक चैनल बनाया गया है, तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये आपकी इच्छा है। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। देखिए, टाइपिंग टेस्ट जो होगा आपका वह जस्ट रिजल्ट के बाद आपको 1 से 2 महीने का समय दिया जाएगा। इतना भी मैक्सिमम बोल रहा हूँ मैं। तो आपको उस बीच आपको तैयारी करनी होगी। देखिए, टाइपिंग टेस्ट में ऐसा होगा कि एक बड़ा सा हॉल होगा जिसमें 100 से 150 बच्चे बैठेंगे, और जो वहाँ पे जो माइक रहते हैं, जो स्पीकर्स रहते हैं, उसके थ्रू आपको डिक्टेशन बोली जाएगी। तो आपको वो डिक्टेशन सुन के आपको अपना जो मैटर है वो टाइप करना रहेगा। आपके सामने स्क्रीन पे नहीं दिखाया जाएगा कि क्या लिखना है। तो अब जो आपको बोला जाएगा वो आपको लिखना है, और लिखते समय आपको एरर्स बहुत कम करने हैं। देखिए, आपको इसके लिए हिंदी भी आपकी मजबूत होनी चाहिए। जिस विषय में टाइप कर रहे हैं आप उस मजबूत होना चाहिए। तो जैसे ही आपके सामने बोला जाएगा तो परेशानी क्या जाती है आप सभी छात्रों के साथ कि मान लो ये 4-5 स्पीकर लगे और ये इतने सारे, तो जैसे कमरे में पीछे तक आवाज़ आने से पहले पहले स्पीकर में आ जाती है, तो इधर से ही टाइपिंग चालू हो जाती है, टक टक टक। तो आपको आवाज़ सुनने में थोड़ी दिक्कत होगी। तो आपको अपने कान भी तेज करने पड़ेंगे आप। तो आप अभी से कोशिश कर ले कि आप जो साउंड के माध्यम से सुने, मतलब डिक्टेशन जो होगी उससे सुने और टाइपिंग चालू करें। आपकी हिंदी इतनी सुधर जाना चाहिए कि आपके एरर्स बहुत कम हो। पहली बात तो ये होगी कि आपको एरर्स कम करने हैं। दूसरी, आपको टाइपिंग स्पीड बढ़ानी है। देखिए, आपके घर में कितनी भी स्पीड आ जाए, वहाँ पे आपकी स्पीड 2-3 वर्ड कम हो ही जाती है। तो आपको ट्राई करना है कि आप मैक्सिमम से मैक्सिमम स्पीड लेके जाए। जितनी बोला है उससे तो ज़्यादा ही लेके जाए, क्योंकि आपके पास ये गोल्डन चांस रहेगा। अगर एक बार आपने ये पार कर लिया ना पड़ाव, उसके बाद आपकी गवर्नमेंट जो आपका जो सपना है वो पूरा हो जाएगा। और देखिए, ये इतनी अच्छी जॉब है कि इसमें आपको सैलरीज भी बहुत ज़्यादा मिल रही है। अगर आपको सैलरीज पता करनी है तो आप मेरी इस वीडियो के पेज पे जाके आप सैलरीज वाला वीडियो देख सकते हैं। तो आपको टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड ये चीज़ें हैं। तो पहला क्या है, आपको एरर्स कम करने हैं। आपको गलतियाँ भी काउंट होगी, ये याद रखिएगा। सीपीसीटी की तरह नहीं होगा। दूसरा, आपको जो डिक्टेशन है वो बिल्कुल जैसे ही कोई वर्ड बोला आपको वैसे ही लिखते आना चाहिए। तीसरा, आपको टाइम का ध्यान रखना चाहिए। और चौथा, प्रैक्टिस। प्रैक्टिस की है इसके लिए आपको प्रैक्टिस करते रहना है, ताकि आपका जो स्पीड है वो इतनी ज़्यादा हो जाए कि आप कितना भी मीटर रह जाए तो आपको 40 या 50 की स्पीड हो जानी चाहिए। तो इस वीडियो में यही इतना ही था, और आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके सामने हम एक पूरी सीरीज लेके आएंगे जो कि आपके डिक्टेशन से संबंधित होगी। तो गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। थैंक यू गाइस, ऑल द बेस्ट।